हेलो फ्रेंड, वेलकम टू समाधान एजुकेशन। आज हम लोग बात करेंगे यूपी ट्रिपल एससी से क्या ब्रेकिंग न्यूज है, इसको जानेंगे। तो बात करेंगे जूनियर असिस्टेंट 2016 के लिए टाइपिंग टेस्ट के लिए डेट जारी कर दी है, इसको हम लोग देखेंगे। आगे बात करेंगे जूनियर असिस्टेंट 2019 के रिजल्ट के बारे में। आयोग ने नोटिस जारी की है, इसको भी हम लोग देखेंगे। तो सबसे पहले हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल सब्सक्राइब कर दीजिएगा। हमारे चैनल पर अपडेट रहने के लिए बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा। आप हमको इंस्टाग्राम फॉलो करना चाहते हैं, इंस्टा फॉलो कर सकते हैं। मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है। तो देख लेते हैं इस नोटिस को कि आयोग ने क्या नोटिस जारी की है। तो इस नोटिस को मैं टेलीग्राम चैनल पर डलवा दूंगी, आप वहां जाकर देख सकते हैं। टेलीग्राम चैनल का लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। तो देख लेते हैं इस नोटिस में जूनियर असिस्टेंट 2016 के लिए टाइपिंग टेस्ट के लिए डेट जारी की गई है। इसमें कहा गया उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के द्वारा ये नोटिस जारी की गई है। तो इसमें देखिए क्या कहा गया है, इसको देख लेते हैं। आयोग के विज्ञापन संख्या 26 परीक्षा 2016 सम्मिलित कनिष्ठ सहायक व कनिष्ठ लिपिक प्रतियोगितात्मक परीक्षा 2016 के अंतर्गत विज्ञापित कनिष्ठ सहायक व कनिष्ठ लिपिक के कुल रिक्त 536 पदों पर चयन हेतु संपन्न लिखित परीक्षा के उपरांत द्वितीय चरण की टंकर परीक्षा हेतु अहर पाए गए 4264 अभ्यर्थियों की हिंदी एवं अंग्रेजी टंका परीक्षा आपकी पहले होनी थी, तो उसको पोस्टपोन कर दिया गया था। अब इसके लिए डेट जारी की गई है। तो आपकी टंका परीक्षा कब होगी उसको देख लेते हैं। जूनियर असिस्टेंट 2016 के लिए टाइपिंग टेस्ट के लिए डेट जारी कर दी गई है। तो आपकी 13 जनवरी 2021 से 23 जनवरी 2021 के बीच आयोजित की जाएगी। आगे देख लेते हैं। आगे कहा गया संबंधित अभ्यर्थियों को द्वितीय चरण की हिंदी टंकर एवं अंग्रेजी टंकर परीक्षा हेतु परीक्षा केंद्र तिथि व पाली के संबंध में आयोग की वेबसाइट इस पर के माध्यम से यथासमय सूचित किया जाएगा। तो इसको आप पूरी तरह भी उस पर देख सकते हैं। आगे देख लेते हैं। आगे बात करते हैं जूनियर असिस्टेंट 2019 का रिजल्ट कब तक जारी होगा। जूनियर असिस्टेंट 2019 का रिजल्ट भी जनवरी फरवरी के महीने में जारी कर दिया जाएगा। आप सभी अपनी टाइपिंग पर ध्यान दें। 2019 का रिजल्ट जारी होने के बाद आपके पास टाइपिंग के लिए ज़्यादा टाइम नहीं दिया जाएगा। तो आप सभी स्टूडेंट अपनी टाइपिंग पर ध्यान दें। ये मत सोचिए कि जूनियर असिस्टेंट 2019 का रिजल्ट आने में अभी बहुत टाइम है। तो ज़्यादा टाइम नहीं है, बहुत जल्दी इसका रिजल्ट भी जारी कर दिया जाएगा और इसके बाद टाइपिंग टेस्ट कराई जाएगी। तो जो भी सही एंड सटीक जानकारी मुझे मिलती है मैं आप तक पहुंचाने की कोशिश ज़रूर करती हूँ। फिर भी कोई डाउट है, कोई कन्फ्यूजन है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। इस रिलेटेड कोई भी खबर मुझे मिलती है मैं आप तक पहुंचाने की कोशिश ज़रूर करूँगी। तो आज की वीडियो में इतना ही। मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू। जय हिंद, जय भारत।